हेलो डियर स्टूडेंट्स, आई एम गरिमा मिस. वेलकम बैक टू माय इंग्लिश लेक्चर. आफ्टर कंप्लीटिंग 2.1 चेरी ट्री रिटन बाय रस्किन बॉन, लेट्स मूव ऑन टू द न्यू चैप्टर ऑफ टुडे, दैट इज 1.3 द कॉल ऑफ द सॉइल रिटन बाय वेंकटेश्वरन और कॉमनली नोन एज वेंकट अय्यर. द राइटर, do you know students, is a technological savvy. It means being IT student working in a big company of information technology, being serving in the IT department for somewhere around 17 years, he opted to be a farmer and settled down in Peth village. The author always believes in the organic farming. The author believes that the use of the most pesticides can harm the growth of plants and crops. The crops won't be so healthy and good if we put so much of pesticides and fertilizers into the soil of the plant. So, this is the chapter all about. हम इस चैप्टर में ये पढ़ेंगे कि कैसे एक टेक्नोलॉजिकल पर्सन जो दिन भर कंप्यूटर के सामने वर्क करता था, 17 साल वर्क करने के बाद कैसे उसने एक ग्रेट चेंज आया कि वो एक फार्मर बन गया. और वो फार्मिंग किस टाइप का कर रहा है? ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहा है और फार्मिंग में न्यू टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट ला रहा है. दैट इज़ द वेंकट अय्यर दैट वी आर गोइंग टू स्टडी एंड हिज चैप्टर. So let's see what we are going to do today. It is listed in the slide properly. Firstly, we are going to do about the writer and the chapter. Secondly, we are going to do summary of the chapter. And thirdly, we are going to do line by line explanation of the chapter. So let's get quickly started with the chapter, The Call of the Soil. You can see student on page number 26. There is one introduction of the writer as well as the chapter is given. So that is about the writer and the chapter. We will study that first. Page number 26. Venkateshwaran Iyer, or commonly known as Venkat Iyer, He is born in a year 1966. Venkateshwaran Venkat Iyer is a science graduate and a certified project management professional. Okay, he is a very highly intellectual person, and a certificate that he is having of a management studies. He last worked with IBM in Mumbai. Last unhone kahan pe kaam kiya? IBM, that is International Business Machine. It's a world famous company. Usme unhone in Mumbai, यहाँ पे उसका एक ब्रांच है, तो मुंबई में वो एक प्रोजेक्ट मैनेजर थे उस कंपनी के फॉर सॉफ्टवेयर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द कंप्यूटर. आफ्टर 17 ईयर्स ऑफ आईटी इंडस्ट्री सर्विंग, 17 ईयर्स आईटी इंडस्ट्री में काम करने के बाद ही क्विट, छोड़ दिया उन्होंने, ही लेफ्ट इन द ईयर 2004 टू लिव ऑन हिज ऑर्गेनिक फार्म. उनको ऑर्गेनिक फार्मिंग बहुत पसंद है, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग करना और उससे एग्रीकल्चर करना और गुड यील्डिंग करना उनका मेन टारगेट था. ओके, तो उन्होंने ये काम कहाँ पे स्टार्ट किया? पेथ विलेज इन दहानू तालुका पालघर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में उन्होंने ये काम करना स्टार्ट किया. तो ये है हमारे वेंकट अय्यर. ओके, वेंकट अय्यर इफ़ यू वुड सी इज़ वेरी डेडिकेटेड फॉर एग्रीकल्चर एंड ही इज़ लिविंग हिज लाइफ स्पेशली इन द विलेज एरिया and growing so much of organic farming and teaching the people of that rural area and agriculturists and especially the farmers of their place ki organic farming se hum log yielding aur bhi kar sakte hain acha. theek hai, to dekho ye hamare chapter mein about the chapter ab dekhte hain. he had written, that is Venkat Iyer ne ek book likha aur wo book ka kya naam rakha? Mung over microchips. mung to sabko pata hai, green color, green gram. ग्रीन ग्राम ओवर माइक्रोचिप्स. उन्होंने ग्रीन ग्राम को किससे कंपेयर किया? वो जो स्मॉल माइक्रोचिप्स यूज़ होता है हमारे कंप्यूटर्स में, दैट इज़ ट्रेसेस हिज ट्रांजिशन फ्रॉम टेकी टू फार्मर. उन्होंने ये दिखाया कि मैं एक टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्ट कैसे फार्मर बन गया.
ओके, इट्स अ बिग ट्रांजिशन. कोई भी एक हाईएस्ट जॉब पे करके, इतना अर्निंग करके, इतना हाई पोस्ट होके, कोई छोड़ के फार्मर नहीं बनना चाहेगा. बट हियर इज अ मैन हु बिकेम द फार्मर ओवर अ पीरियड ऑफ 15 to 17 years. इट वॉज नॉट अ करियर चेंज बट अ लाइफ चेंज आई वॉज लुकिंग फॉर. ये सिर्फ उन्होंने अपना करियर चेंज नहीं किया बट ऑल्सो इफ़ यू वुड सी स्टूडेंट, दिस मैन हैड रियली चेंज्ड हिज लाइफ. अभी मैं एक बहुत बड़े ऑफिस में हूँ, कंप्यूटर के सामने वर्क कर रही हूँ, एक हाई प्रोफाइल मेरी लाइफ है. सब छोड़ के मैं एक गाँव में आके आई एम डूइंग द एग्रीकल्चर. इट्स जस्ट डिफरेंट लाइफ दैट वेंकट अय्यर हैड चोजन बाय हिमसेल्फ. उन्होंने खुद से चूज किया. He says about his decision to shift to the quieter environs of her village. वो अपने ही लाइफ के बारे में बताते हैं कि कितना ग्रेट ट्रांजिशन और चेंजेस ही हैड डन फ्रॉम टेक्नोलॉजिकली लाइफ टू द एनवायरमेंटल लाइफ. ओके, इट मीन्स कहाँ, जहाँ पे वो काम करते थे वहाँ हार्डली एनी ट्रीज वर देयर. बिग कंपनीज आपने देखा होगा, आईटी कंपनीज बिग स्काई स्कैपर बिल्डिंग्स में रहती है, कहीं पे भी आपको ट्रीज तो दिखेंगे ही नहीं, एक आध दिख जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा. वो जगह छोड़ के ही केम टू द विलेज विद द एनवायरमेंटल स्पेशली ग्रीनरी नेचर. दैट इज़ द पर्सन वेंकट अय्यर इज़. He insisted on practicing organic farming. उन्होंने हम लोगों को सिखा रहे हैं कि organic farming के कितने importance है from the outset. So it is the time that we should realize now that we have to do the organic farming. He was resolute in spite of numerous challenges which he faced. ये easy नहीं था उनके लिए. एक यू कैन सी एक आईटी स्पेशलिस्ट से डायरेक्ट उठ के आके फार्मर बना. इट वाज वेरी डिफिकल्ट बट ही हैड फेस्ड द चैलेंजेस. ही लव्स टू टेक द चैलेंजेस इन लाइफ. तभी तो उन्होंने एक आईटी प्रोफेशनल का जॉब छोड़ के, इतना अर्निंग को छोड़ के ही केम टू द फार्मिंग एंड स्टार्टेड डूइंग द फार्मिंग. टुडे नॉट ओनली ही डज ही डिलीवर लेक्चर्स ऑन ऑर्गेनिक फार्मिंग. आज के इस टाइम में अगर आप देखो तो ही इज़ वेरी पॉपुलर एंड ही इज़ टीचिंग द ऑल द पीपल अबाउट हाउ टू डू द ऑर्गेनिक फार्मिंग. लोगों को सिखाते हैं कि ऑर्गेनिक फार्मिंग के फ़ायदे और करने से क्या होता है और किस टाइप का फूड हमको अच्छा गुड क्वालिटी का मिलता है. वो उन्होंने और लोगों को, स्पेशली द फार्मर्स को टीचिंग करते हैं. But also has joined hands with the organic farmers and NGOs working in the organic field to propagate organic farming, okay, to ensure that the land at least is not ravaged while they try to make a living out of agriculture. So उन्होंने यहाँ पे लोगों को सिखाते हैं, especially farmers को सिखाते हैं कि ये जो land है, ये land पे अगर हम लोग अच्छा येल्डिंग होने के लिए खूब सारा पेस्टिसाइड डाल देते हैं तो वो जो अनाज पैदा होता है, जो सेती होती है, वो अच्छा नहीं होता है और वो न्यूट्रिशियस भी नहीं रहता है. तो ये लोगों को सिखाते हैं कि ऑर्गेनिक फार्मिंग के फ़ायदे क्या हैं और वो फार्मिंग से, सेती करने से कितना फ़ायदा हमको होता है. फ़ायदा मतलब पैसे से नहीं, न्यूट्रिशन, जो खाने का जो वैल्यू एंड न्यूट्रिशियस वैल्यू, किसी भी फूड में देख लो, कोई फ्रूट्स कर रहे हो, वेजिटेबल्स का है, किसी का भी है, सब में आप देखोगे वो जो फ्रूट पैदा होगा वो बहुत ही हाई न्यूट्रिशियस वैल्यू का होगा. तो वो लोगों को सिखाते हैं एग्रीकल्चर के थ्रू और स्पेशली ऑर्गेनिक फार्मिंग के थ्रू, नॉट ओनली यू कैन अर्न बट ऑल्सो यू कैन ग्रो अ गुड न्यूट्रिशियस फूड एंड विच वुड बी गुड फॉर द सॉइल ऑल्सो. अगर आप सॉइल, मिट्टी में ज़्यादा पेस्टिसाइड्स डालते हो अच्छा सेती होने के लिए, तो याद रखना वो मिट्टी कुछ दिन के बाद अनफर्टाइल हो जाएगी, उस पर कुछ भी ग्रो करोगे ग्रो नहीं हो सकता. तो आपको क्या ज़रूरी है कि आपको ऑर्गेनिक फार्मिंग करना है. ऑर्गेनिक फार्मिंग अगर आप करोगे, यू विल फाइंड दैट द पर्टिकुलर लैंड वुड बी गुड यील्डिंग एंड दैट प्लेस आप कितने भी साल ग्रो कर सकते हो. ओके, तो फ़ायदा किस में है? ऑर्गेनिक फार्मिंग में. सो लेट्स अंडरस्टैंड एंड लेट्स प्रे प्लेज ऑल्सो दैट वी आर गोइंग टू स्टार्ट ऑर्गेनिक फार्मिंग. ओके, नाउ लेट्स सी द समरी ऑफ द चैप्टर. समरी ऑफ द चैप्टर एज फॉलोज. द कॉल ऑफ द सॉइल दैट इज अ सेंट ऑफ राइस. कभी आपने राइस का स्मेल देखा है? इट्स ब्यूटिफुल अरोमा
The smell that it comes, it gives us a lot soothing effect. And ये जब हम cook करते हैं rice को, तब ये feel हमको ये smell आता है. तो writer who is very much connected with the soil, very much connected with the cultivation, very much connected with the you can see farming, he as a एज अ गुड आई टी एक्सपर्ट, इतने बड़े आई टी कंपनी में काम करने के बाद ही लेफ्ट हिज जॉब एंड केम एंड बिकम अ फार्मर. एंड एज अ फार्मर ही हैड डन द फर्स्ट क्रॉप. तो यू कैन सी द चैप्टर इज डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स. फर्स्ट वन इज द फर्स्ट क्रॉप एंड सेकेंड वन इफ़ यू वुड सी ऑन पेज नंबर 27, इट इज़ द सेंट ऑफ राइस. सो फर्स्टली टुडे वी आर गोइंग टू फोकस राइट नाउ ऑन द फर्स्ट क्रॉप. वॉट इज द स्टोरी ऑल अबाउट, लेट्स सी. इट वॉज अप्रैल 2004 वेन द राइटर दैट इज वेंकट अय्यर वॉज स्टैंडिंग इन अ ग्रीन फील्ड ऑफ मूंग. ग्रीन ग्राम पता है ना, उसके फील्ड में वो खड़ा था. He was of course barefoot tha, and his feet were filled with mud. Uske pairon mein bahut sari mitti lagi hui thi. Around writer there was the rows of chiku tree. Writer ke aaju baaju mein aap dekhoge blind se chiku tree lagi hui thi. And seeing this, looking this beautiful atmosphere where the green grams are there and at that side there is a chiku trees were standing, and especially in the green gram, that is moong jo wo the green gram hai, wo मूंग प्लांट में ना पॉट्स आए थे, ग्रीन पॉट्स, मतलब मूंग आए हुए थे, हरे मूंग, आप देख सकते हो पिक्चर. एंड इट वॉज हैंगिंग. सीइंग दिस द राइटर वॉज वेरी डिलाइटेड, वेरी हैप्पी. सो दैट इज द फर्स्ट कल्टिवेशन, फर्स्ट यू कैन सी येल्डिंग दैट द राइटर है, ये राइटर दैट द राइटर हैड डन. राइटर के लाइफ का ये पहला मूंग की खेती उन्होंने शुरू की. तो ये जो कि ये स्टार्ट कैसे हुआ था, अब देखते हैं. द राइटर हैड प्लांटेड इट सो बिकॉज इट वॉज द फर्स्ट क्रॉप एज अ फार्मर. राइटर वॉज सो डिलाइटेड क्योंकि उसके लाइफ का ये फर्स्ट प्लांट था. मैंने जैसे चेरी ट्री में आपको बताया था, रस्किन बॉन्ड वॉज वेरी फैसिनेटेड, बहुत उसको पसंद था दैट आई शुड हैव द प्लांट ऑफ माई ओन. सेम वे हियर ऑल्सो यू कैन सी दैट वेंकट अय्यर को था कि मैं एक पूरे लैंड में खुद से फार्मिंग करूँ. एंड ही हैड डन इट बाय प्लांटिंग द यू कैन सी मूंग. एंड मूंग हैड कम इन द सैपलिंग्स. राइटर हैड हाउ द जर्नी स्टार्टेड प्लीज सी. राइटर अपना जॉब इन द ईयर 2004 में लेफ्ट होने के बाद ही केम बैक एंड यू कैन सी ही स्टार्टेड वर्क थिंकिंग फॉर द गुड लैंड. एक जगह लैंड की ज़रूरत पड़ती है, तो एक ब्रोकर था और ब्रोकर का नाम क्या था, मोरू दादा. मोरू दादा से उन्होंने क्या किया, वॉट ही हैड डन, ही हैड टेकन द लैंड ऑन अ रेंटल बेसिस. रेंटल बेसिस पे उन्होंने एक लैंड लिया और मोरू का दादा, इफ़ यू वुड सी, वॉज द ब्रोकर ऑफ दैट लैंड, हैड गिवन द लैंड एंड इवन गाइडेड हिम कि ये सुटेबल सिचुएशन, ये सुटेबल सीजन में विच प्लांटिंग, विच यू कैन सी ग्रोइंग आई शुड डू, मीन्स विच यील्डिंग विल हैपन वेरी नाइसली. कौन इस मतलब एक पर्टिकुलर जैसे समर सीजन है, विंटर सीजन है, तो ये प्लांट ये टाइम में कौन सा प्लांटेशन या कौन सा यील्डिंग अगर अच्छा होता है, तो ये चीज़ उन्होंने गाइड किया मोरू दादा ने वेंकट अय्यर को. ठीक है, दैट दिस सीजन विच टाइप ऑफ ग्रो इज गुड एंड दस दे केम टू द कंक्लूजन दैट द मूंग इज इन दिस सीजन वेयर द सुटेबल यू कैन सी ग्रो विल हैपन. तो ये एडवाइस था मोरू दादा का एंड राइटर हैड टेकन दैट एडवाइस एंड इवन द मोरू दादा हैड गाइडेड दैम कि कहाँ पे अच्छा मूंग ग्रेन मिलेगा. यू कैन सी हाउ वेयर ही विल गेट अ गुड मूंग दाल स्पीशीज गुड एंड इट इज़ मोरू दादा सेड दैट इट इज़ इन सूरत गुजरात वेयर यू विल गेट द बेस्ट सीड्स आर अवेलेबल एंड इफ़ यू आर गेटिंग दैट सीड्स डेफिनेटली योर फील्ड वुड बी फील्ड विथ यू कैन सी मूंग दाल. तो मूंग दाल का अच्छा सीड कहाँ पे मिलता है, इट इज़ नन अदर देन सूरत दैट इज़ इन गुजरात. एंड दे गाइडेड एंड मोरू दादा गाइडेड हिम दैट go to that place, collect the seeds of moong and start doing the farming work.
तो ये ऐसा सुन के द राइटर वॉज सो हैप्पी एंड नेक्स्ट डे ओनली द राइटर वेंट टू द गुजरात दैट इज सूरत एंड कलेक्टेड समवेयर अराउंड 10 kg ऑफ मूंग दाल सीड्स एंड रिटर्न बैक एंड स्टार्टेड कल्टिवेटिंग इरीगेटिंग यू कैन सी प्लांटिंग सोइंग ऑल द प्रोसेस एंड दस The writer next day came back to the Peth village and they started doing the sowing, planting, cultivation, all process, irrigation, all the process he had started doing in that field. Okay, and of course he requires the tractor. And Moru Dada was very good person by nature. Moru Dada had given his own tractor on advance. ऐसी उनको एक advance के पैसे लेके थोड़ा सा ही हैड गिवन द ट्रैक्टर सो दैट द राइटर वुड स्टार्ट डूइंग द ऑल वर्क ऑफ फील्ड वर्क ही वुड स्टार्ट सो ये काम पूरा आप देखोगे मोरू दादा हेल्प किया वेंकट अय्यर को एंड इन दिस वे द राइटर हैड अ क्विक प्लान ओके सो द मोरू दादा रेंटेड हिज ट्रैक्टर टू प्लो द लैंड एंड क्विकली प्लांटेड मूंग फ्यू डेज लेटर द सैपलिंग स्टार्टेड अराइविंग एंड ही फेल्ट ग्रेटफुल फॉर मोरू's एडवाइस मोरू दादा का एडवाइस वेंकट अय्यर को बहुत ही यूजफुल हुआ इज दैट क्लियर सो ये स्टोरी में हमको ये पता चला कि हाउ द फर्स्ट क्रॉप हैड हैपेंड एंड हाउ वेंकट अय्यर हैड डन इट बट एक दिन क्या होता है जब ये ग्रीन ग्रीन पॉट्स आने लगते हैं ना इसमें मतलब ग्रीन ग्रीन ग्राम्स आने लगते हैं मोरू दादा और उसके फ्रेंड्स आके फील्ड में दे स्टार्टेड स्प्रेइंग द पेस्टिसाइड्स एज अ फर्टिलाइजर इट वॉज अ पेस्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड्स डू यू नो इट इज गोइंग टू डिस्ट्रॉय द लैंड फर्टिलिटी अगर आप पेस्टिसाइड ज़्यादा यूज करते हो सॉइल में तो सॉइल का फर्टिलिटी लेवल डिस्ट्रॉय हो जाएगा सीइंग दिस वेंकट अय्यर वॉज वेरी एंग्री वेंकट अय्यर रिक्वेस्टेड टू द मोरू दादा दैट दिस इज द लास्ट टाइम दैट यू आर स्प्रेइंग इन माई दिस फील्ड वेयर आई हैड ग्रोन द मूंग दाल नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स प्लीज डोंट डू इट बिकॉज आई एम सपोर्टिंग द ऑर्गेनिक फार्मिंग आई एम सपोर्टिंग द ऑर्गेनिक फार्मिंग वेयर आई डू नॉट रिक्वायर एनी केमिकल और पेस्टिसाइड्स आई डू नॉट रिक्वायर एनी केमिकल ऑन दिस beautiful plants okay because for high yielding I have many techniques that I can grow listening this they had not done it but Venkat Iyer ko usi din laga ki main kuch kar sakta hu organic farming mein aur thus unka jo you can see ek thought tha ki I will support the organic farming where I will not spray any of the pesticides on these plants he had done it and thus you can see he got a good yielding also okay so he shows to everyone that without using the pesticides you can make the or grow the crops without chemicals and it was a major moral booster for the Venkat Iyer because the growth of that yielding at the end of the day ye batana chahti hu main ki first crop jo hua wo somewhere around 300 kg of the moong dal was been prepared to ye 10 kg unhone lekar aaye the aur 310 kg seeds lekar aaye the gujarat se aur wo unhone sow kiya aur badle mein unko kitna mila wahi land se 300 kg of moong dal it was the greatest boost or you can see greatest help that Venkat Iyer had got and thus his interest towards the farming became more stronger that is the first crop all about so that was the you can see summary of the part 1 the first crop now we will focus on page number 26 line by line explanation of the chapter Part 1 the first crop so please see the textbook page number 26 first paragraph it was April 2004 I stood in the middle of the lush underline the word write down the meaning thick growth of plants field green field of moong that is green gram and looked around me It was just before sunrise and the sky was turning bright orange. The ground was dumped and the leaves were shining with dew.
माई बेयर फुट वर मडी एज आई वॉक्ड अराउंड जिंजरली मीनिंग इज गिवन वेरी कॉशियस और केयरफुल इंस्पेक्टिंग द plants. So pairwise I will tell what's happening. In 2004, if you would see, the writer finally left his job of a big MNC, बड़ी कंपनी का जॉब, आईटी जॉब छोड़ के ही केम टू द पेथ विलेज वेयर ही हैड स्टार्टेड डूइंग द फार्मिंग. तो अभी ग्रीनरी पूरा जगह है, लश मीन्स टोटली यू कैन सी थिक ग्रीन ऑफ प्लांट्स वर देयर जहाँ पे राइटर खड़े हैं. और देयर द सनराइज हैड जस्ट अबाउट टू हैपन एंड यू कैन सी बिफोर सनराइज इन द एटमोसफियर इन द स्काई देर इज अ ऑरेंज कलर दैट इट ब्लीड्स. ओके सो एवरीवेयर देर इज ऑरेंज कलर इन द स्काई एंड सीइंग this the writer was so delighted and also the writer who was doing the farming his whole both the feet is under the mud. Okay, and the writer was looking at all the plants, taking care of the plants. Okay, and taking out all the weeds matlab hota hai unwanted plant, sare unwanted plants ko nikal ke एक एक प्लांट्स का इन्वेस्टिगेशन और ध्यान दे रहे थे कि ऑल थिंग्स आर गुड इन माई फील्ड. सो दैट इज द फर्स्ट पैरा. सेकेंड पैरा, अराउंड मी वर रोज ऑफ चीकू ट्रीज एंड बिलो अ डेंस फॉयलेज. फॉयलेज मीन्स द लीव्स ऑफ अ ट्री और अ प्लांट. ओके, इट इज गिवन इन द ग्लॉसरी. एट दैट पॉइंट आई कुड नॉट हैव आस्क्ड फॉर एनीथिंग मोर. The moon plants, not more than 2 feet tall, had green pods hanging out. The pods were not yet ripe, and there was a light fuzz. Fuzz means if you would see on a green gram, there is a dried cover it comes. So that is the fuzz. Okay. Growing on them, there was still some time before the harvest. I felt exhilarated. Exhilarated, underline the word, write down the meaning. Very happy and full of excitement. Very happy and full of excitement. So what is the paragraph all about? Please see. Around me, the जहाँ पे you can see the writer was standing, there you can see Venkat Iyer was standing. वहाँ side में उन्होंने चीकू tree लगा के रखा हुआ था. And in between you can see there is a dense, मतलब बहुत घना foliage, मतलब leaves से किसके मूंग के. और मूंग अभी उसमें 2 feet टॉल प्लांट हो गया है और उसमें स्मॉल स्मॉल यू कैन सी ग्रीन पॉट्स, मतलब मूंग आना स्टार्ट हो गया एंड इट वाज हैंगिंग दैट ग्रीन पॉट्स. यू कैन सी द पिक्चर एंड अंडरस्टैंड. एंड यू कैन सी अभी जो वो ग्रीन पॉट्स आया है वो अभी टोटली राइप्ड नहीं हुआ है बिकॉज द कवर इज नॉट येट फर्ज. फर्ज मीन्स इट इज़ नॉट ब्लैक. ब्लैक हो जाएगा देन वी कैन अंडरस्टैंड दैट इट इज टोटली यू कैन सी राइप्ड. Okay, and you can also see most important thing that right now the writer is saying that it is because the cover is green, I can understand that it is not yet time for the harvest. अभी time है grow होने के लिए और अभी ये पूरी तरीके से तैयार नहीं हुआ है, अभी do the harvest. Okay, तो वो harvesting का काम अभी start नहीं कर सकते. तो writer अभी feel कर रहा है कि felt exhilarated. Exhilarated means writer felt so happy. Next paragraph. I stood watching the sunrise above the towering trees across the fence and slowly made my way walk to the house. Writer jo hai wo sunrise ko dekh raha tha and it was the time for sunrise and he was standing at the fence looking at the beautiful atmosphere where the house back to the house. A white structure in the middle of this greenery and in between जो greenery उन्होंने किया था, plantation किया था वेंकट अय्यर ने, field जो सेती की थी उसको भी देख रहे हैं और atmosphere को very much liking it. I could not believe that I was the owner of this land and that I was looking at my first crop as a farmer. Now the writer is thinking कि चलो ये green gram का जो सेती है मैंने अपने life में first time किया, पर वो याद कर रहे वो दिन जब उन्होंने शुरुआत किया था. That time
हाउ ही बिकेम द ओनर ऑफ दिस लैंड, कैसे उन्होंने ये लैंड रेंट पे लिया, एंड हाउ ही हैड डन द फर्स्ट क्रॉप. ओके, आई वॉज लुकिंग एट माई फर्स्ट क्रॉप. राइटर को समझ में नहीं आ रहा था कि एज अ फार्मर पहले मैं क्या ग्रो करूँ. आप लोग को भी लाइक प्लांटेशन करना है तो आप सोचोगे कि मैं कौन सा प्लांटेशन करूँ विच इज़ गुड फॉर मी. मैं फ्रूट्स का करूँगा कि फ्लावर्स का करूँगा, किसकी प्लांटेशन मुझे करनी है, या ग्रेन का करूँगा. ठीक है, तो वैसे ही राइटर के भी दिमाग में बहुत सारे थॉट्स थे. आफ्टर आई हैड पेड द एडवांस मनी फॉर द लैंड, और राइटर ने पहले एडवांस मनी पे किया, आई थॉट आई हैव सम टाइम टू गेट फैमिलियर विथ फार्मिंग. और वही टाइम उन्होंने थोड़ा फार्मिंग से रिलेटेड नॉलेज कलेक्ट किया एंड स्टार्टेड लर्निंग द वेज टू डू द फार्मिंग. बट मोरू दादा, नाउ सी वन मोर कैरेक्टर इज कमिंग इन दिस चैप्टर, इज द मोरू दादा द ब्रोकर. ब्रोकर मीन्स वो लैंडलॉर्ड जो था, हु गॉट अस द लैंड, जिन्होंने लैंड दिया था वेंकट अय्यर को, हैड अनदर आइडियाज. उसने बहुत हेल्प किया मोरू दादा को, यू कैन सी एग्रीकल्चर के लिए, सेती के लिए उन्होंने बहुत सारे बताए आइडियाज, नए नए आइडियाज. ही वॉज कीन दैट वी प्लांट मूंग एट वंस. उन्होंने सबसे पहले बोला कि अगर आपको ये लैंड पर प्लांटेशन करना है तो आप, और फर्स्ट टाइम है तो आप मूंग दाल का करो. आई वॉज नॉट प्रिपेयर फॉर दिस, मुझे तो करना ही नहीं था मूंग दाल का, बट आई वॉज स्टिल रीडिंग द बुक्स एंड ट्राई टू फिगर आउट वॉट वी कुड सो एंड हाउ वी शुड गो अबाउट इट. राइटर अभी भी बुक्स और इंटरनेट से सारे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा था कि दैट हाउ टू डू द प्लांटेशन, हाउ टू डू द यू कैन सी इरीगेशन, कल्टिवेशन. कुछ नॉलेज नहीं था राइटर को, राइटर वॉज जीरो. सो राइटर वॉज गेटिंग द नॉलेज फ्रॉम ऑल द प्लेसेज वेयर ही वॉज गेटिंग. बट मोरू दादा ने एडवाइस दिया कि अभी जब पहली बार आप ग्रोइंग कर रहे हो तो सबसे पहले आप मूंग का करो, इट इज़ ईजियर. मोरू वॉज क्वाइट फर्म एंड मोरू एज गाइडेड अस एंड ही वॉज वेरी करेक्ट इन हिज डिसीजन. बराबर से बोला कि यही करना ही है तुम लोग, और ये करो, दिस इज गुड, ऐसा वेंकट अय्यर को बोला. ही सेड द सीजन वॉज राइट फॉर सोइंग मूंग एंड द बेस्ट सीड्स वर अवेलेबल इन सूरत इन द एडजेसेंट स्टेट ऑफ गुजरात. तो उन्होंने उनको बताया कि जस्ट बाजू में हमारे एडजेसेंट स्टेट है गुजरात, गो टू द गुजरात, देयर इज वन प्लेस नेम सूरत. From there, collect the seeds of the moong and this is the right season that you can grow the moong and have a good yielding. ये advice था मोरू दादा का. Finally, वेंकट अय्यर ने क्या किया? Next paragraph, page number 27. I made a quick trip to Surat and brought around 10 kilograms of moong. मोरू दादा rented his tractor to plow the land and quickly planted moong all over the place. So, मोरू दादा ने देखोगे एडवाइस दिया कि जाके हमारे एडजेसेंट बाजू के स्टेट से मूंग दाल लेकर आओ, वहाँ का सीड्स जो है बहुत ही यूज़फुल रहता है, गुड यील्डिंग होता है. तो ये बात मानते हुए वेंकट अय्यर नेक्स्ट डे ऑनली ट्रिप बनाते हैं टू द सूरत एंड फ्रॉम देयर ही हैड परचेस्ड 10 केजी ऑफ सीड्स ऑफ मूंग एंड नेक्स्ट डे ही केम बैक एंड देन स्टार्टेड डूइंग द सोइंग प्रोसेस. बट सोइंग प्रोसेस के साथ साथ उनको ट्रैक्टर की भी ज़रूरत पड़ती है, बिकॉज फ्रॉम ट्रैक्टर यू हैव टू डू द प्लोइंग वर्क ऑफ द लैंड. ओके, पहले ट्रैक्टर से प्लो करोगे देन यू कैन स्टार्ट द सोइंग एंड ऑल वर्क. तो इसके लिए मोरू दादा वॉज वेरी गुड, ही हैड गिवन हिज ओन ट्रैक्टर एज ऑन रेंटल बेसिस टू द वेंकट अय्यर एंड दस दे स्टार्टेड क्विकली प्लांटिंग टू द मूंग सीड्स. नेक्स्ट पैराग्राफ 27, पेज नंबर 27, पेज नंबर 3rd पैराग्राफ. अ फ्यू डेज लेटर वी वर ओवरजॉयड टू सी टाइनी ग्रीन लीव्स. कुछ दिन के बाद ही राइटर वॉज सो हैप्पी कि वो जो मूंग का उन्होंने स्मॉल प्लांटेशन यू कैन सी सीड्स डाला था इनटू द सॉइल, स्मॉल स्मॉल यू कैन सी लीव्स स्टार्टेड कमिंग इन दैट. आई हैव नेवर सीन मूंग ग्रोइंग बिफोर एंड वॉज थ्रिल्ड एट द साइट. आई थिंक यहाँ पे जितने लोग मेरे लेक्चर सुन रहे हैं तुम लोग में से भी बहुत लोग होंगे जिन्होंने मूंग प्लांटेशन कभी देखा नहीं होगा. तो मूंग प्लांटेशन फर्स्ट टाइम राइटर भी देख के बहुत एक्साइटेड हुआ. अपने लाइफ में उसने कभी प्लांटेशन नहीं देखा था, ग्रीन प्लांटेशन ही हैड नेवर एवर सीन एंड दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट ही वॉज सीइंग. इट वॉज द सेम थ्रिल आई हैड फेल्ट एज अ यंग बॉय व्हेन आई सॉ द फर्स्ट टू द हिबिस्कस I had planted bloom at the railway quarters in Vile Parle in Mumbai. I was grateful to have taken Moru's advice. तो ये पहली बार नहीं हुआ है, एक बार और हो चुका है. हिबिस्कस मालूम है ना,
दैट फ्लावर, ये फ्लावर को जब फर्स्ट टाइम राइटर वेंकट अय्यर ने अपने चाइल्डहुड में प्लांटेशन किया था, और प्लांटेशन के बाद कहाँ पे किया था, रेलवे क्वार्टर में जब राइटर रहता था विले पार्ले इन मुंबई, वहाँ पे जब प्लांटेशन किया और फर्स्ट टाइम जब उसमें हिबिस्कस फ्लावर आया, ये देख के द राइटर वॉज सो हैप्पी थ्रिल्ड. सेम वे राइटर को अभी भी वही उसी टाइप का एक्साइटमेंट आया व्हेन ही हैड सीन दैट इन द सीड्स ऑफ मूंग नाउ यू कैन सी दैट द प्लांटेशन हैड स्टार्ट, स्मॉल स्मॉल प्लांट्स हैड स्टार्टेड कमिंग एंड द राइटर वॉज सो हैप्पी कि मैंने आई हैड टेकन द एडवाइस ऑफ मोरू एडवाइस, मोरू दादा का एडवाइस, रियली इट वॉज फ्रूटफुल इन द लाइफ ऑफ द वेंकट अय्यर. इज दैट क्लियर? द नेक्स्ट डे मोरू दादा वॉन्टेड टू डू वॉज स्प्रे सम पेस्टिसाइड्स ऑन द प्लांट. नेक्स्ट डे मोरू दादा कुछ पेस्टिसाइड्स लेकर आए एंड सेड दैट आई एम गोइंग टू पोर और स्प्रे ऑन द न्यू सैपलिंग्स ऑफ द मूंग. He claimed that it would give a higher yielding. उन्होंने क्या बोला, ये डालने से और भी अच्छा ग्रो होगा ऑफ द मूंग दाल और अच्छा ग्रो होगा, और जहाँ जहाँ पे नहीं हुआ है वहाँ पे भी और अच्छा yielding होगा. ये एडवाइस दिया वेंकट अय्यर को. This was something we do not want to. और ये चीज़ राइटर को पसंद नहीं आया. This is was something that the writer was just against, that he do not want any of the chemicals to be put on the natural soil. We were clear that we should not use any chemicals and try to explain it to him. Writer एकदम clear था that I do not want to use any of the chemicals on this land. Whatever I want to grow, how much it has been happening, let it be, but I will not use the chemicals because chemicals kills the fertility level of the soil. Chemical agar aap zyada daloge na in pesticides vagera plantation pe, to soil pe wo effect karta hai aur kuch din ke baad wo soil jo hai wo barren ho sakta hai, matlab wo kuch bhi useful nahi rahega. Aap kitna bhi grow karoge wo land grow kuch bhi yielding jo hai nahi kar payega, growth nahi ho payega, theek hai. तो राइटर वॉज अगेंस्ट ऑफ इट. ही रिएक्टेड एज वी हैड सजेस्टेड हराकिरी. ओके, उन्होंने हम लोगों को एक हराकिरी, हराकिरी मीनिंग भी दिया है, अ फॉर्मल वे ऑफ किलिंग योर सेल्फ बाय कटिंग ओपन योर स्टमक विथ अ सॉर्ड. हरा रिएक्शन ऑफ द मोरू दादा, इट वॉज लाइक ही रिएक्टेड एज इफ वी हैड सजेस्टेड हराकिरी. हराकिरी मतलब जैसे कोई अपना स्टमक के ऊपर सॉर्ड रखा हुआ है, वैसा उनको फील हुआ कि ये तुम बहुत बड़ा मिस्टेक कर रहे हो. अकॉर्डिंग टू द मोरू दादा, मोरू दादा समझाने को ट्राई कर रहे हैं टू द राइटर वेंकट अय्यर दैट यू आर डूइंग द मोस्ट रॉन्ग थिंग इन योर लाइफ. अकॉर्डिंग टू द राइटर इट वॉज लाइक वी आर किलिंग आर ओन लैंड. ओके, मोरू दादा वॉज जस्ट अगेंस्ट. मोरू दादा वाई ही वॉज अगेंस्ट, बिकॉज वी आर मीन्स राइटर वॉज नॉट रेडी टू पुट द पेस्टिसाइड्स ऑन द प्लांट. सो मोरू दादा इज गोइंग ऑन इंस्ट्रक्टिंग कि यू शुड यूज़ इट. अगर आप यूज़ नहीं करते हो, इट इज़ समथिंग लाइक हराकिरी. हराकिरी इट मीन्स किलिंग योर ओन लैंड. ओके, कोई खुद का येल्डिंग करने के बाद अपने लैंड को वर्स्ट करता है क्या? नहीं करता है. सो द यू कैन सी मोरू दादा वॉज इंस्ट्रक्टिंग टू द वेंकट अय्यर, बिकॉज वेंकट अय्यर वॉज न्यू एज अ फार्मर दैट यूज द यू कैन सी पेस्टिसाइड्स ऑन द लैंड. बट राइटर वॉज वेरी मच फर्म इन हिज डिसीजन. राइटर सेड आई एम नॉट गोइंग टू यूज द एनी ऑफ द पेस्टिसाइड्स ऑन द लैंड. इट टुक अ लॉट ऑफ कन्विंसिंग टू एंश्योर दैट मोरू दादा एंड हिज फ्रेंड्स डिड नॉट यूज एनी केमिकल्स ऑन द फार्म. एंड फाइनली राइटर ने उनको कन्विंस किया दैट डोंट यूज एनी ऑफ द पेस्टिसाइड्स ऑन द लैंड बिकॉज इट इज गोइंग टू किल द फर्टिलिटी लेवल ऑफ द सॉइल. They refused to understand how crops could grow without sprays and they were like totally against of the Venkat Iyer. Un log ko lag raha tha ki without pouring this on this crops how the crops would yield. Okay, it would not good yielding will happen. Achha seti hoga hi nahi, to humko zarurat hai good spray ka and we should do it. But writer Venkat Iyer suggested that no, this time I am focusing more on the organic farming. Next para, page number 27, you can see last paragraph of part 1. Contrary to what everyone had told us, nature did her job and she needed no bribes to get the work done. So it was harvest time and we managed a respectable 300 kilograms, an awful lot of moong, and with it
a lot of confidence. Now, I was certain the land was fertile and it was possible to grow crops without chemicals. It was a major moral booster. So in the last paragraph, if you would see, the writer is saying that whatever the decision that I had taken to not to put the fertilizers or pesticides, especially chemical fertilizers, that is pesticides, on the land, it was quite correct. Okay, the writer was quite sure that whatever the decision that I had taken, it was quite correct, and because the result is in front of everyone, that 10 kg of the seeds that he had grown on this land, in return he got from that field somewhere around 300 kg of moong dal he got. So it was a great, you can see, yielding had happened. And this yielding, you can see the writer was so happy ki acha hua ki maine chemicals bina use kiye 300 kilogram moong dal maine grow kar liya. To ye ek acha unke liye ek you can see ek boost tha ki ek jo hard work unhone kiya wo hard work ka jo bolte result, it was the best result that the writer had got, and that's why the writer is now filled with lots of confidence. Okay, agar aap hard work karte ho और आपको उसका रिजल्ट मिलता है, देन गुड रिजल्ट मिलता है, देन वी फील मोर कॉन्फिडेंट, एंड दैट हैड हैपेंड. नाउ आई वाज सर्टेन, अब राइटर को लगने लगा कि अभी तक तो मैं फार्मिंग में जस्ट न्यू था, एंड नाउ द राइटर वाज सर्टेन कि हाँ, आई कैन एबल टू मेक द लैंड फर्टाइल एंड इट वॉज पॉसिबल टू ग्रो द क्रॉप्स विदाउट केमिकल्स. ओके, एंड द राइटर वॉज श्योर, राइटर को लग गया कि हाँ, बिना केमिकल के मैं यील्डिंग कर सकता हूँ. ऑर्गेनिक फार्मिंग उसी को ही कहते हैं, बिना यूजिंग द ऑर्गेनिक फार्मिंग उसी को कहते हैं, विदाउट यूजिंग द केमिकल्स, विदाउट यूजिंग द पेस्टिसाइड्स, वी हैव टू ग्रो द प्लांट बाय नेचुरल वे, बाय वर्मी कल्चर के थ्रू करना, ठीक है, लाइक नेचुरल वेस्ट के थ्रू हम सॉइल में यूज़ करके, डिकम्पोज जो रहता है वो मटेरियल्स यूज़ करके हम ऑर्गेनिक फार्मिंग कर सकते हैं. तो राइटर को एक नया लाइफ मिला, नॉट एज अ आईटी एक्सपर्ट बट एज अ फार्मर, एंड इट वाज द फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस दैट द राइटर हैड गॉट, एंड इट वाज अ मेजर मोरल बूस्टर फॉर द राइटर टू बी अ फार्मर, एंड स्पेशली एंकरेजिंग एवरीवन टू डू द ऑर्गेनिक फार्मिंग, which is very good for the soil, which is very good for everyone, which is good for the soil, for the fertility, because fertility level agar soil ka increase rahega tabhi to hum good yielding kar payenge, then only we can grow any of the plants. So that's the chapter of part 1, the call of the soil, all about the call of the soil. Part 1 is all about on that. So by this, we come to the end of this lecture. In the next lecture, we are going to see the scent of soil, which is a part 2 of the writer Venkateshwaran, that is Venkat Iyer. So till then, read the chapter very carefully. Try to find out icebreaker questions and brainstorming questions by yourself, because it is very easier chapter to understand, and enjoy learning. This is Garima Miss signing off. Stay home, stay safe.